નમસ્કાર દર્શક મિત્રો બોટાદ દસ્તક ન્યૂઝમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે હું છું એલડી મકવાણા આપ જોઈ રહ્યા છો બોટાદ દસ્તક ન્યૂઝ હવે પછીના સમાચાર વિગતવાર દર્શક મિત્રો ખરેખર આ વિડિયો જોઈને ઘણું દુઃખ થાય છે કે લોકસભામાં યાનિ કે સંસદમાં એક જ ભણવીર સભ્ય છે કે જે ખરેખર એને શક્તિશ્રી ગોહિલ સાહેબને હું સો સો સલામ કરું છું કારણ કે શક્તિશ્રી ગોહિલ જેવા એક હોની જરૂર છે એક હો સંસદ સભ્ય જો લોકસભામાં હોય તો ખરેખર આજે અંધેરી નગરીને ગંડુ રાજાનું શાસન જે ચાલી રહ્યું છે એ શાસન મિનિટોમાં ચટણી થઈ જાય પરંતુ માનનીય શક્તિસિંહ ગોહિલ ગુજરાતના એક પનોતા પુત્ર છે અને હું એમને સો સો સલામ કરું છું અને શક્તિસિંહભાઈ જેવા ખરેખર એક સો સંસદ સભ્ય હોય તો સરકાર એક રૂપિયાનું પણ ખોટું ના કરી શકે જ્યારે અત્યારે હાલમાં ભાજપની જે સરકાર ચાલી રહી છે એ ખરેખર અંધેરી નગરી અને ચોપટ રાજા જેવું એનું શાસન છે તમે જોઈ શકો છો કે જે મોદીજી અને અમિત શાહજી કેવી નજરથી શક્તિસિંહ ગોયલ સાહેબને નિહાળી રહ્યા છે એ તમે જોઈ શકશો કારણ કે શક્તિસિંહજી જે બોલી રહ્યા છે એ સચોટ શબ્દો બોલી રહ્યા છે અને એમના જે સવાલો છે એનો જવાબ દેવાની કોઈ ભાજપના નેતામાં ત્રેવડ નથી એવું માનનીય શક્તિસિંહજી ગોહિલ એમનું લોકસભામાં વક્તવ્ય આપી રહ્યા છે એમને હું સો સો સલામ કરું છું બોટાદ દસ્તક ન્યૂઝ તરફથી એમને સો સો સલામ બોટાદ દસ્તક ન્યૂઝ એલડી મકવાણા गांधी जी गरीब के बेटे नहीं थे उसके पिता के पास हवेली थी सबसे बड़े अफसर थे वो नवाब के जुनागढ़ के गांधी जी खुद बैरिस्टर थे सूट बुट पहनते थे और जिंदगी भर मौज कर सकते थे उसने कभी नहीं कहा मैं गरीब का बेटा हूँ पर जब देखा कि मेरे देश की आजादी की जरूरत है तो सूट बूट छोड़ के धोती पहन के आगे और आधी धोती पहन के इस देश को आजादी दिलाई जो गरीब का बेटा नहीं था आज कोई कहता है मैं गरीब का बेटा हूं और 10 लाख का सूट पहन के बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट के सिर्फ सेवा करता है तो उससे भला नहीं होगा कहा पैदा हुए वो जरूरी नहीं है आपके मन की मंशा क्या है वो रावण था ऋषि का रूप लेके सीता मैया का हरण करने गया था उसी तरह सत्ता के हरण के लिए अगर कोई संत का ऋषि का रूप लेता है मुझे दर्द होता है वो मेरे मजहब को बदनाम करता है मेरे धर्म को बदनाम करता है ऐसे को साधु संत कहलाने का कोई अधिकार नहीं है तो, कैसी कैसी बातें होती है सर मैं आधे मिनट में पूरा कर दूंगा मैं पूरा बोलिए सर कैसी बात होती है जब जम्मू कश्मीर में जाते हैं देश के गृह मंत्री कहते हैं सरकार बना दो हमारी ईद और मोहरम पे मुफ्त में गैस सिलेंडर देंगे भैया गुजरात में तो कब से बनाए हुए हैं दे दो रामनवमी पे दे दो जन्माष्टमी पे मुफ्त का सिलेंडर वहां क्यों नहीं देते हो भाई क्या हमें जरूरत नहीं है दूसरा कहता है तो कि रेवड़ी बांट रहे हो तो वोट के लिए आपको कुछ भी करेंगे जम्मू कश्मीर में पहले कहा बाप बेटी ने बहुत लूटा फिर बाप के साथ भी सरकार बनाई बेटी के साथ भी बनाई और जब देश में दिक्कत लगी चुनाव जीतने में तो बिना तलाक बोले तलाक भी कर दिया तो ये क्या रीति है राजनीति की मैं सिर्फ चंद जरूर कहूंगा आज के माहौल को देखते हुए झूठ बिकता है झूठ बिकता है जुमलों के बाजार में मुखबिर देश भक्त हो गए मुखबिर देश भक्त हो गए जुमलों के बाजार में आजादी के दवाने देश द्रुही हो गए ये जुमलों के बाजार सर आज आज इस तरह से देश का माहौल चल रहा है उस वक्त मैं सिर्फ इस अभिभाषण पे जरूर ये कहूंगा कि हमें चिंता करनी होगी उस युवा के रोजगार के लिए उसको रोजगार नहीं मिलेगा देश में लॉ एंड ऑर्डर नहीं बचेगा हमें चिंता करनी होगी महंगाई की उस गरीब के पेट में अगर अन्न नहीं जाएगा इस देश के लिए बड़े बड़े लोगों की बात हम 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 उद्योगपति के विरोधी नहीं है पर अगर मेरा ही सवाल था 24 दिसंबर को तो और जब अहमदाबाद एयरपोर्ट सरकार के पास था सर कोई भी इंटरनेशनल या डोमेस्टिक पे जाता था सालों से पचासी रुपया पैसेंजर यूजर्स चार्ज लगता था सिर्फ एटी फाइव रुपीज दो साल में आखिर अदानी के पास आने के बाद इंटरनेशनल में आठ सौ पचपन हो गए एटी फाइव टू एट हंड्रेड फिफ्टी फाइव और डोमेस्टिक में पचास रुपये से लेके 580 हंड्रेड आप अगर अहमदाबाद से एयरपोर्ट में बैठोगे डोमेस्टिक में जा रहे हो क्या स्वर्ग खड़ा कर दिया कि जो पचासी रुपया था उसका पांच सौ और इंटरनेशनल में पचासी रुपया था उसका आठ सौ कर दिया आपने ये जब प्रजा को लूटते हैं आपके दोस्त तो हम बोलते हैं हमारे नेता बोलते हैं यहां से कोई कह रहा था जब बोलते बोलते कि आपके नेता को बता देना लोकसभा में हम अरे भैया हमारे वहां तो छोटा कार्यकर्ता भी हाथ पकड़ के राहुल गांधी को कह सकते हैं आप में से कोई भी बता दे सच बोले और बता दे आपके नेता को हरेन पंड्या का जो हाल हुआ था वो हाल आपका नहीं होगा तो मैंने, मैं मैं राजनीति छोड़ दूंगा सच सुनने की तैयारी वहां नहीं है यहाँ तो, तो इंटरनल डेमोक्रेसी है साहब खुल के बोलते हैं अपनी बात हम रख सकते हैं